हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक ऑप्शन। आज मैं आप लोगों से एसएसडी के बारे में बात करूंगा। एसएसडी को अपग्रेड कैसे करते हैं और अपग्रेड करने के बाद स्पीड कैसा मिलता है उसके बारे में भी जानकारी देंगे और एक नया एसएसडी को अनबॉक्सिंग भी करेंगे। तो चलिए देखते हैं, हम नया एक एसएसडी परचेस किए हैं, उस एसएसडी के बारे में जानकारी देते हैं। देखिए ये एसएसडी है, सैमसंग का है, एसएसडी है 980, ठीक है। और ये 500 GB का है, NVMe M.2 का एसएसडी है। तो इसमें आपका 3500 मतलब आपका 3.5 GB का पर सेकंड का स्पीड इसमें दिया जा रहा है, बताया गया है, ठीक है। ये लगभग आपका मिल जाएगा वही 5-6 हज़ार के अंदर में, अमेजन के अंदर में मिल जाएगा आपको, ठीक है। और ये इसमें तो रेटिंग भी अच्छा है इसका, तो इसीलिए इसको मैंने परचेस किया है। तो इसको अब कंप्यूटर में फिट करके देखते हैं कि इसका स्पीड कैसा दे रहा है, ठीक है। तो चलिए इसको फिट करके देखते हैं एसएसडी को कंप्यूटर के अंदर में।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपना SSD को अपग्रेड कर सकते हैं और बहुत ही ये इजी प्रोसेस है। तो आपको प्रोसेस पता चल गया होगा। इस तरह से आप SSD को अपग्रेड करेंगे तो आपका कंप्यूटर में स्पीड भी बढ़ेगा और आपको चलाने में भी अच्छा लगेगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप इस चैनल पे विजिट करना चाहते हैं बार बार, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।